the first question on the test was related to the bamboo mission. Why the bamboo mission was in the news? In recently, the government said that for boosting the green steel is here is known as the bamboo. So here's a new term you can get. Bamboo is also known as green steel frame. Means greenery ko badhane ke liye, we are increasing the protection of the bamboo as well as the ki kaise usko increase kiya ja sakta, kaise usko implant kiya ja sakta. Advisory group formed to promote bamboo industry. And the government formed an advisory group for the formation of a bamboo industry. So that's why the question was asked. There were the two statements in the question. The first statement was, bamboo grown in the forest lands classified as a tree and guided by the legal restriction. Second statement was, as per the scheduled tribes and the other traditional forest dwellers, recognition of Forest Right Act 2006, bamboo is a minor forest produce. So if you see, to dono statements contradict kar rahi hain. First statement is saying it's classified as a tree and second is saying it as a minor forest produce. But both of the statements are under the different act. If you see the second statement, it is under the Forest Dweller and Minor Forest Produce Act 2006. And the first statement is according to the Forest Amendment Bill Act 2017. In 2017, government amended the act and it said that the bamboo which are grown outside the forest area will not come under the category of a tree. But those are inside a forest area, that will continue be as a considered as a tree. So this was the major minute difference you need to know. Most of the students, they make the mistakes, ki wo sabko hi consider kar lete hain, it is not considered as a tree. Grass hi ki category mein isko consider karte hain. But if it is grown in the forest area, specifically it's mentioned in the act, if it is grown in the forest area, then it should be considered as a tree. And there will be a limitation on the felling of this tree. In the forest area, you cannot cut down the tree as to the other private area or the other area anywhere else in the India. So let's see about the National Bamboo Mission. National Bamboo Mission was started in the 2018 and 2019 by the central government. It's a central sponsored scheme. What are the difference between central sponsored and central sector scheme? 100% with the government. Central government 100% fund karega central sector scheme ko, and the central sponsored scheme have a different according to the different type of scheme, and generally it is 60-40 for the central India as well as the eastern India, but the north eastern India it is 90-10 because of the terrain there. Wahan pe financial availability as well as the taxation availability as the other revenue sources are not as compared to the plain area of the India. So National Bamboo Mission was mainly focused on the development of the complete value chain of the bamboo sector. Means the complete value chain from the, it's known as the farm to plate ke naam se isko jana jata scheme hai, farm to plate. If we are developing any scheme for the any agricultural product, maan lo we are increase the producing of the millets in the country. If we are producing the any other crops in the country, then uske liye government is running a scheme, different schemes. To usko kaise farm se leke final customer tak kaise pahunchaya jayega? Jo uske dono ke beech mein linkage hoga. Forward linkage as well as backward linkage. Kaise wo start hoga, kaise market mein aayega, what are the different schemes according to that? It is known as the farm to plate. Farmer se seedha direct customer tak kaise aayega, jo jo steps involve honge usme. Similarly for the bamboo mission. Bamboo ka use kis kis mein ho sakta hai? Making the different type of items from the bamboo, the government is sabse pehle to enhance kar rahe hain skills. Different type of skill centers are open in the area where the bamboo has been grown in India. As well as the, for the teaching the farmers ki kaise hum iski growth ko jyada se jyada bada sakte hain, what are the different factors which lead to the growth of the bamboo. So this type of schemes government is running for the promotion of the bamboo under the National Bamboo Mission. We can see to increase, what are the major objective of this scheme? To increase the area under the bamboo plantation. Sabse pehle bamboo plantation ke under area increase karna. Which country has the highest area under the bamboo plantation? Country, India. India is the highest area under the bamboo cultivation, then the China. China is second one. So major aim to increase the area under the bamboo cultivation, so it can have the multiple use of the bamboo in the non-forest government and the private lands also. After the 2017 Act, now the bamboo can be grown on the private land and it can be easily felling down. Pahle there was a conditions ki aap bamboo ko as a tree consider karte the, you cannot cut it down. And its use limited tha. But after the 2017 Amendment Act, it's make key life isko cut down kar sakte, and you can use in the multiple products. Mein aap isko use kar sakte. Connecting farmers to market so as to enable farmer producer to get ready market for the bamboo grown and to increase the supply of the raw materials. Manlo, if you are growing something and you are not getting the market for it, then government is not able to successful of the scheme successful nahi hoga.
अगर कोई भी प्रोडक्ट हम उगा रहे हैं दैट इज नॉट रीचिंग टू द मार्केट, मीन्स इट्स आप फार्मर्स हैं, आपने बेम्बू को ग्रोन किया, बट यू हैव नो कोई भी आपका ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, नियर बाई मार्केट नहीं है, यू विल नॉट गेट एन एनफ प्राइस फॉर द डेट प्रोडक्ट्स. तो किसी भी फॉरेस्ट एरिया में जो भी प्रोड्यूस होते हैं उसको सक्सेसफुल बनाने के यू नीड अ मार्केट. मार्केट नियर बाई होना चाहिए, या फिर उसके लिए ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इतना कम होना चाहिए कि दैट कैन बी इजिली रीच एंड द प्राइस एब्रप्टली इंक्रीज ना हो. वट इज द मेजर रीजन बिहाइंड लाइक द फार्मर्स इनकम क्यों नहीं इंक्रीज हो रही है इंडिया में? द रीजन इज जो फार्मर्स हैं जो उगा रहे हैं दे आर नॉट हैविंग द स्टोरेज हाउस, नहीं है उनके पास ट्रांसपोर्टेशन के लिए नहीं है. इफ एनी फार्मर इज ग्रोइंग इन द मान लो बिहार के किसी विलेज में, दे आर ग्रोइंग एंड द मार्केट इज 250-300 किलोमीटर फ्रॉम देयर होम. अगर वो लेके जा रहे हैं दे आर ऑफरिंग अ 5 रुपी पर केजी टोमेटो, एंड देन अगर वो उसको वापिस लेके आता है दैट इज कॉस्ट हिम मोर, सो ही इज बाउंड टू सेल दैट टोमेटो एट 5 रुपी पर केजी, इंस्टेड द मार्केट प्राइस इज 50-60 रुपी पर केजी. तो दिस इज अ मेजर प्रॉब्लम. होता किसमें जो पेरिशेबल गुड्स हैं उसमें ज्यादा होता है, जो पेरिशेबल गुड्स नहीं है उसमें द मेजर कॉस्ट जो विड्रॉ होता है फार्मर से, एंड देन द क्वालिटी इशू दे ऑल्सो विद द मिडल मैन. तो दिस टाइप ऑफ कंडीशन फॉर द मार्केट कनेक्टिविटी, दिस इज द फॉरवर्ड लिंकेज फॉर द एनी फूड ग्रोन क्रॉप्स. सो नीड टू फोकस ऑन द फॉरवर्ड लिंकेज आफ्टर द हार्वेस्टिंग ऑफ द क्रॉप्स. सिमिलरली इन द बैम्बू मिशन इट ऑल्सो एंडेवर टू अपग्रेड स्किल्स ऑफ ट्रेडिशनल बैम्बू क्राफ्ट्समैन. बांग्लादेश में अगर आप देखेंगे तो देयर जूट इंडस्ट्री इज ग्रोइंग वेरी वेल इंस्टेड ऑफ इंडिया बिकॉज ऑफ द स्किल्स देयर फार्मर्स गेट एंड द प्रोडक्ट्स वो डिजाइन कर रहे हैं. द कॉस्ट जो उनके प्रोडक्ट्स का है मच लेसर देन द इंडियन प्रोडक्ट्स. उनके प्रोडक्ट्स की फिनिशिंग देखोगे द बोथ इंडस्ट्री, इवन द क्लोथ इंडस्ट्री इन द बांग्लादेश, इवन द जूट इंडस्ट्री इन द बांग्लादेश ग्रोन वेरी फास्ट देन द इंडियन इंडस्ट्री. द रीजन बिहाइंड द अपग्रेडेशन ऑफ स्किल्स एंड द क्राफ्ट्समैन को जो जो स्किल्स और स्कीम्स दी गई हैं अकॉर्डिंग टू द बांग्लादेश गवर्नमेंट दे आर वेरी सपोर्टिव फॉर दीज थिंग्स. सिमिलरली एफर्ट्स इज नीड टू बी इन इंडिया फॉर द सक्सेसफुल ऑफ एनी मिशन रिलेटेड टू द एग्रीकल्चर. दैट्स अ वन कंडीशन ना, बट वी कैन ऑल्सो सेट अप नाउ वी आर लाइक आफ्टर 75 ईयर्स इवन नाउ वी आर नॉट हैविंग दैट मच टेक्नोलॉजी क्या कि हम यहाँ पे भी सेटअप कर सकते थे. वी आर अ मेजर इकोनॉमी नाउ, वी आर कमिंग अंडर द 5th largest economy इन द वर्ल्ड. वाई वी आर नॉट एबल टू सेट अप द सेम काइंड ऑफ कंडीशन इन द इंडिया? Means the some there is a lacuna in the government policy. Without the government policy, without the support of the government, how the farmers can able to develop that kind of products which are selling in the Bangladesh? So, इसी की वजह से our export of the jute, our export of the clothes, where it comes down as comparison to the Bangladesh. If you see the economic survey of 2021, there is a complete chapter related to the our cloth sector as well as garment sector as well as the jute sector. What's the major reason behind it? Out of the one of the reason is the country acceptance in the foreign as well. Some of the country favoring the Bangladesh product instead of the Indian product. This is also a reason behind this industry. The nodal ministry is the Ministry of Agriculture and Farmer Welfare. In India, the labor is also cheap. Is the quality of the products, is the finishing of the products, and the value of the products as well. At which value they are creating the products, we are not able to create that value. Like if you consider the Chinese products, the Chinese is manufacturing this light at the 40 rupee. And in India, we are manufacturing the same light at the 400 rupee. So we are preferring the Chinese products. Why we are preferring the Chinese mobile phone instead of the Indian mobile phone? One is the quality issue, another is the cost issue, third is the service issue. The Chinese company are providing the service at your doorstep. Even you go to a smaller village, you will find the MI and Realme center there. So you can directly approach to the after sale service. Second, if you buy a mobile phone within the range of 8,000 to 10,000, its lifetime is 4-5 years for the Chinese mobile phone. But for the Indian mobile phone, the rate is 1 year, 2 year maximum. So why the people will invest in those products which are not having a higher value, low data, low grade quality products? So this is the reasons why the Indian some kind of the industry hai, grow nahi kar rahi hai India ke. So we need to work on these industry as well. The nodal ministry is the Ministry of Agriculture and the Farmer Welfare. Sometimes it's confused with the Ministry of Tribal Affairs because it's considered as a forest produce. So don't confuse with the Ministry of Tribal Affairs. It's comes under the Ministry of Agriculture and the Farmer Welfare. Next, what are the government initiative taken for the promotion of the bamboo industry? So we can see the bamboo clusters. The Union Ministry for the Agriculture and the Farmer Welfare has virtually inaugurated 22 bamboo cluster in the 9 states. Bamboo cluster means a specific land is identified where only the bamboo tree will be grown, and according to that, unko use kiya jayega different clusters mein and different usage ke according. Aas paas hi market rahegi, aas paas hi craftsmen rahenge.
so they can be the interlinked. So this was the first initiative taken by the government for the promotion of the bamboo industry. So we can see that India is the highest area, 13.96 million hectare under the bamboo, and the second richest country after the China. हमारे पास एरिया हर बार ज्यादा होता है, लेकिन वी आर बिहाइंड द चाइना इन द प्रोडक्शन ड्यू टू टेक्नोलॉजी एज वेल एज अदर फैक्टर एज वेल. एंड वी इन इंडिया वी हैव 136 स्पीसीज ऑफ द बैम्बू. 136 स्पीसीज ऑफ द बैम्बू मीन डिफरेंट काइंड ऑफ वैरायटी ऑफ द बैम्बू इज फाइन इन इंडिया. द सेकंड इज द एमएसपी हाइक, मिनिमम स्पोर्ट प्राइस फॉर द माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस. फॉर प्रमोटिंग एनी क्रॉप्स, किसी को क्रॉप को उगाने के लिए फार्मर्स को एनकरेज करना है तो उसके लिए हमें मनी मॉनिटरी वैल्यूज को देना होगा. For increasing the monetary value, the government is providing the minimum support price for the minor forest produce, because the bamboo is now considered as a minor forest produce. So government is providing a minor forest produce and they are increasing the rate every year so that the farmers can increase to grow the bamboo crop. Then removal of bamboo from the tree category. We already see the removal of bamboo from the tree category in from the 2017. It's also promote this industry. Third, the farmer producer organization. Farmer producer organization means they are linked with the government, try to link with the different farmer producer organizations so they can encourage the farmers, they can help the farmer financially, and they can provide a technology to the farmers. And also in the some case, they can provide also the some technology seeds availability as well as the other things to the farmers so they can help to grow this industry. So these are the major 3-4 steps taken by the government to promotion of this industry. The second question was related to the if in the forest area it will consider as a tree. Gujarat, Madhya Pradesh, Maharashtra, Odisha, Assam, Nagaland, Tripura, Uttarakhand and Karnataka. Area exactly I don't know, exactly identify area nahi hai abhi tak, kyunki this was started in 2019 and just a scheme abhi start hua hai ki hum aisa banayenge, to abhi tak area identification puri tarike se final nahi hua hai. North is jyada identification kar raha, lekin abhi tak just they announce ki hum aisa karenge, but area identify nahi hua hai ki in which area in the state they will do it. जस्ट स्कीम लाइक आपको पता है कि गवर्नमेंट स्कीम है 2019 में भी आया, तो अब तो 2024 वी कैन नॉट थिंक कि ऐसा होगा. हाँ, जैसे पाम ऑयल के बारे में देखेंगे तो पाम ऑयल का नेशनल मिशन ऑन ऑयल, दे आर प्रमोटिंग इन दोज एरिया जहाँ पे दूसरी क्रॉप्स की वजह से डिसएडवांटेजेस है. दे आर प्रमोटिंग दोज प्रोडक्ट्स इन दैट एरिया, लाइक कि अगर हम पंजाब का एग्जाम्पल ले, दे आर प्रमोटिंग द मिलेट्स इन द पंजाब, लेंटिल्स इन द पंजाब ड्यू टू द वाटर कंजप्शन ऑफ द राइस क्रॉप्स. सिमिलरली दे आर प्रमोटिंग द डिफरेंट क्रॉप्स इन द डिफरेंट स्टेट्स. Even they are against the environment of that states because of the disadvantages of the other crops. Okay, this is the first time India to host conclave for a top security official of the Central Asian country in December 6. Abhi recently mein, the December ko first time we host the conclave of 6 Central Asian country. Jiski wajah se NSA ka role was in the news, so it's become important to cover the NSA National Security Advisor. Currently, the Indian National Security Advisor is Ajit Doval. It's a constitutional body or statutory body, NSA. The two statements are given here. How many of you get correct it? The first statement is saying the NSC of India is a three-tiered organization, oversee political, economic, energy, and the security issue of strategic concern. If you know, the NSA is always focused on the strategic location and strategic concern to the country. The last word can, you can read the statement very carefully and you can mark the first statement as right. कोई भी स्ट्रेटजिक रिलेटेड होता है, इफ द इंटरनेशनल इशू है कोई, या लीकेज गैस लीकेज रिलेटेड इशू है कोई मेजर लेवल पे, या फिर इफ वी हैव स्टोरेज रिलेटेड इशू है, द वी हैव प्रॉब्लम विद द पेट्रोल एंड डीजल स्टोरेज, हाईएस्ट स्टोरेज में जो होते हैं उससे रिलेटेड कोई इशू है, इफ देयर इज एनी डिफेंस रिलेटेड इशू, देन इट्स मेनली रिलेटेड टू द एनएसए नेशनल सिक्योरिटी. जो नेशनल के रिलेटेड कोई भी इशू आएगा, इवन इट्स इकोनॉमिक इशू लाइक अ फेक करेंसी, जो फेक करेंसी इशू दैट्स आल्सो कवर्ड अंडर द एनएसए, because they are promoting the terrorism through the fake currency. That's also comes under the NSA. So the smart work, according to smart work, after reading the statements, national security, that's comes under the NSA. So you can mark this statement right, agar aapne ko do teen baar sahi se padha hota. Second statement is saying NSC is headed by the home minister and the NSA is its secretary. This is not a correct statement. किस ने देखा था कि when the India recently attack on the Pakistan movie आई है, उसमें क्या नाम है movie का, Uri attack. तो उसमें सबसे ज्यादा मेजर रोल टीवी स्क्रीन पे किसको दिखाया गया, व्हेन एवर द एनएसए अप्रोच टू द, तो हाउ द होम मिनिस्टर कैन हेडेड द, तो कुछ भी देखते हो ना उसको लिंक कर लिया करो, ये मूवी में ऐसा हुआ था, तो वो मूवी डिपेंडेंट ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन के लेके ही बनाई गई है, उससे रिलेटेड ही कैटेगरीज है, उससे रिलेटेड ही नहीं. एनर्जी एंड सिक्योरिटी इशू, हाउ, अभी आपने रिसेंट में देखा होगा कि मुंबई के पावर ग्रिड पे एक अटैक हुआ था, मुंबई पावर ग्रिड इज अटैक बाय द रैंसमवेयर, साइबर अटैक हुआ था, दैट्स ऑल्सो कम्स अंडर द एनएसए सिक्योरिटी, बिकॉज इट्स रिलेटेड टू द एनएसए, नेशनल सिक्योरिटी के रिलेटेड है.
इफ दे अगेन अटैक टू द जो इंडिया का सबसे बड़ा एनर्जी प्रोवाइडर, अगर वहां पे अटैक करें तो द सेम थिंग विल हैपन, इट्स ऑल्सो कम्स अंडर द एनएसए. सो द सेकेंड स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट. इफ यू नो द सिंपली एनएसए रिपोर्ट डायरेक्टली रिपोर्ट टू द पीएम, सो वी कैन ऑल्सो एलिमिनेट दिस स्टेटमेंट्स. सो द आंसर विल बी ए. कौन कौन सी मिनिस्ट्री लिंक होती है एनएसए से? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, ऑब्वियसली मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, पीएमओ इज ऑफिस, ये सारा अंडर ही पीएमओ गैट है. NSA is comes under the PMO. Ministry of Home Affairs, Ministry of External Affairs, and one more, Defence, one more, Economy related, Ministry of Finance. Yes. So these ministry comes under the NSA. So इसमें confused नहीं होना कि NSA के अंदर कौन कौन सी ministry आएगी. So you need to know about all these ministry. And always remember, it comes under the Prime Minister directly. NSA का official है and is always report to the PMO. It's official. So let's see, it was the first time the NSA of Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan was in Delhi. Central Asian country ke naam. The meeting coincided 30th anniversary and this is the first time. Important kyun hai? Because first time we are handling this type of meeting. Isliye NSA ka important hai. The National Security Advisor is the primary advisor of the PM of India. He also preside over the National Security Council. And the NSCO is a three-tiered organization, obviously political, economic, energy, and security issue. The Ministry of Home Affairs, Defense, External, and the Finance, it's its member. The member of NSC, Home Affairs, Defense, External, and the Finance. These four ministries are the member of National Security Council. And the National Security Council is headed by the Prime Ministers, and its secretary is National Security Advisor. Now, the National Security Advisor is Ajit Doval. Who was the first Security Advisor of India? It's a non-constitutional body and established in the 1998 by the government. Brijesh Mishra. Jo de raha hai wo likh lo. Brijesh Mishra was the first NSC of India. Brijesh Mishra. You people can give the UPPCS. It's very regular, continue hota hai and almost matched with the UPSC. And the same time hi hota hai. If the UPSC on 27, then it will be on the 4th June. The NSC is an apex agency in the country handling the internal and external security. It's headed by the Prime Minister and the NSA is the secretary. So there are the six information. NSA kur hai, NSA is Ajit Doval, headed by the Prime Minister, four ministry. The first NSA Brijesh Mishra, it's non-constitutional body. These are the major five information. The first time we are conducting the Central Asian Defense Minister meetings with the NSA. Now the third question is about the black soil. ये तो आप लोगों ने गलत नहीं किया होगा, मोस्टली आई थिंक इट्स द इजिएस्ट वन. लेकिन द वर्ल्ड सोइल डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? वर्ल्ड सोइल डे, दैट्स व्हाई ब्लैक सोइल वाज इन द न्यूज, जिसकी वजह से ब्लैक सोइल न्यूज में था. 5th December, द वर्ल्ड सोइल डे इज सेलिब्रेटेड ऑन द 5th December एवरी ईयर. तो रिसेंटली द वर्ल्ड सोइल डे 2022 FAO पब्लिश्ड द फर्स्ट ग्लोबल रिपोर्ट ऑन ब्लैक सोइल. FAO ने भी फर्स्ट टाइम ग्लोबल रिपोर्ट निकाली है विद रिलेटेड टू द ब्लैक सोइल. So the black soil became the important. Initially, in the previous year question, if you see, there are the 3-4 questions from the soil itself. This means black soils pe 2 questions puche gaye. Even in the 2020, even in the 2021 also, the question was on the black soil. So it's become important. So aapko pata hona chahiye, India mein kis kis regions mein black soil hai? Kya ispe jo crop hai, kon kon si hai, kis nutrient mein rich hai, kis mein deficient hai, ye aapke tips pe hona chahiye. The first statement is saying black soil are deficient in iron, lime and calcium but rich in potassium, aluminium and nitrogen. Right or wrong? Ulta likha hai. It's rich in iron, lime and calcium but deficient in potassium, aluminium, nitrogen. Black soils are characterized by a thick dark colored soil erosion rich in the organic material. Dikh rahi hai dark color ki hi hoti hai. Koi agriculture land mein gaya hai central India mein ya phir Haryana Punjab region mein, there are also the black soils. Mainly find in the Maharashtra regions mein bhi black soils hai. Black soils are extremely fertile. सबको दिस स्टेटमेंट इज वेरी इजी, तो यू कैन इजिली मार्क इट. ब्लैक सॉइल हैज द एबिलिटी टू रिमूव कार्बन फ्रॉम द एटमॉस्फेयर. ये किसी को पता? दिस इज अ करेक्ट स्टेटमेंट. कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन का नाम सुना है? उसी के बेसिस पे हाँ, मोस्टली कर सकता है जो हैव द स्टोरेज कैपेसिटी में ज्यादा है. एंड द ब्लैक सॉइल हैव द मैक्सिमम स्टोरेज कैपेसिटी, सो इट्स हैव द मैक्सिमम चांस टू रिमूव द कार्बन फ्रॉम द एटमॉस्फेयर. हाँ, मैं सॉइल्स की आई एम टॉकिंग अबाउट द सॉइल्स. ये ओशियंस तो करते ही है कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन में. हाँ, सॉइल्स है. सो दिस इज द आंसर इज द ए. So you need to know the कोई किस में रिच है ब्लैक सॉइल्स. यू नीड टू नो इन इंडिया में लोकेशन कहाँ कहाँ पे. मे बी दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन मे बी आस्क, क्योंकि ऑलरेडी द कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है. तो दिस विल नॉट बी आस्क अगेन. कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है, क्या क्या मेजर फैक्टर्स हैं. वेदरिंग से रिलेटेड भी पूछा गया एक बार कि ब्लैक सॉइल किस से बनता है. तो दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन ऑलरेडी आस्क. तो इससे रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन है यू नीड टू नो. लेट्स सी सम ऑफ देम. ब्लैक सॉइल आर रिच इन आयरन, लाइम, कैल्शियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम एंड मैग्नीशियम but deficient in nitrogen and phosphorus. This constitute the fifth
5.6% of the global soil and contain 8.2% of the world stocks, SOC. Black soils are characterized by the thick, dark-colored soil erosion, rich in the organic matters. The ability to soil remove carbon from the atmosphere and lock up in the soil organic matter through the carbon sequestration. And this is the, agar soils mein baat karein, toh black soil sabse jyada hai, carbon sequestration mein help karta hai, remove from the carbon from the atmosphere. Theek hai? So let's see the some PYQ that was asked on the black soil. This was asked in 2021. The black cotton soil of India has been formed due to the weathering of 2021. Weathering of, batana hai, it's a question of 2021. Yes, B is the answer. Fissure volcanic rocks. The black soil is mainly formed due to the fissure of volcanic rocks. Second question was this one, related to the zero tillage. In 2020, it was asked. What is the advantage of the zero tillage in agriculture? Sowing of wheat is possible without burning the residue of the previous crop, without the need for the nursery of the rice sapling. Direct planting of paddy seeds in the wet soil is possible. Carbon sequestration in our soil is also possible. Third, to sabko abhi pata lag gaya ho, first two mein kya hai? Answer is D. All statements are correct. If abhi agar aap farm field mein visit karoge, to the wheat, sowing of wheat is possible without burning the residue of the previous crop. Yes, it's possible. In any crop, yield kam ho jati hai, but it is possible. Ye yahan pe nahi likha ki yield kam hogi ya zyada hogi. If I am growing the paddy crop in field, uske baad main agar direct wheat bhi plant karta hoon, to its yield kam ho jayega, but grow ho jayega. So the answer will be D. So similar kind of question can be asked in the 2023 as well. Kyunki first time the FAO is releasing the report. And the FAO is running the three projects in India. One is the Pokhali rice. It's also having a GI tag in the Kerala. It's known as the farming below the sea level. Farming below the sea level in Kerala coast. So it's one of the projects of the FAO in India. There are the two other projects of FAO in India as well. Kuttanad is known as the Pokhali farm. Question number 4 is about the e-Sanjeevani platform. Kis kisne use kiya e-Sanjeevani platform abhi tak? Practo kis kisne use kiya? It's a government platform where you can get free consultation from the higher doctors, from the AIIMS, from the other, like jo bade bade hospital, Sir Gangaram hospitals hai, AIIMS hai, Safdarjung hai. Even in the jo bhi state ka achha hospital hai, the Chandigarh PGI hai, Haryana mein Rohtak PGI hai, ya phir agar aap MP mein jitne bhi bade medical colleges hai, आप डायरेक्ट कंसल्टेशन कर सकते हैं विद एनी स्पेसिफिक साइट डॉक्टर. इट्स अ वेरी सिंपल प्लेटफॉर्म. यू कैन हैव टू डाउनलोड द ई संजीवनी ऐप ऑन मोबाइल फोन, गो टू द कंसल्टेशन पेज, रजिस्टर विद द आधार, यू विल गेट अ टोकन नंबर एंड यू हैव टू वेट फॉर द 1 and 2 minutes एंड यू डायरेक्टली कॉन्टेक्ट विद द डॉक्टर. सो देयर इज नो नीड टू पे द हाई फीस इन द दिल्ली ORN फॉर द चेकिंग ऑफ द फीवर एज वेल. यहाँ पे फीवर चेक करने का 1000 rupees ले लेते हैं. This kind of area this is. So you can directly go to the this platform. So this is the one of the invention during the COVID time. Kaam ispe shuru ho gaya tha with 2016 pe after the digital mission. But the doctor to the patient consultation was started in the 2019. So it's become a very successful project by the government of India. And now the approximately 8 crore users use it abhi tak. 8 crore logo ne is platform ko use kar liya hai. So that's why it was in the news in the PIB, National Telemedicine Service of India. E-Sanjeevani achieved 8 crore teleconsultation. So E-Sanjeevani, isko confuse kiya ja sakta hai, maybe the Ayush ke saath. Like, kyunki E-Sanjeevani, agar aap dekho, jadi booti wala feel aati hai isme. So that can be mixed with the Ayush scheme. So be careful ki E-Sanjeevani, E jiske bhi saamne aayega, it's a digital initiative of the government. So it's related to the mainly to telemedicine, okay? So the first statement is saying e-Sanjeevani only provide doctor-to-doctor telemedicine service that strive to provide an alternative to the conventional physical consultation via the digital platform. Agar aapne news bhi padha hota, to then you directly mark this statement as wrong because it's not between a doctor-to-doctor. It's both doctor-to-doctor as well as doctor-to-patient. So the first statement is not correct. It is a cohesive part of Ayushman Bharat Digital Health Mission. Because all the initiative for the health comes under the Ayushman Bharat Digital Health Mission. Even it's about the digital health ID, even it's about the insurance, even it's about the wellness center, or even it's about the e-Sanjeevani. All are comes under the Ayushman Bharat Digital Health Mission. Isse question aaya hai 2021 mein. I will show you. So e-Sanjeevani ke baare mein dekh lete hain. It's a national doctor-to-doctor telemedicine service. Sabse pehle jab start hota, it's only doctor-to-doctor. डिफरेंट स्टेट के डॉक्टर कंसल्ट कर सकें आपस में ही. बट आफ्टर द 2019 स्टार्टेड फॉर द डॉक्टर टू पेशेंट एज वेल. ई संजीवनी इज अ कोहेसिव पार्ट ऑफ आयुष्मान भारत डिजिटल हेल्थ मिशन. दिस वाज द सेकंड स्टेटमेंट.
लीडिंग 10 स्टेट फॉर यूसेज ऑफ प्लेटफॉर्म, आंध्र प्रदेश जहां से सबसे ज्यादा यूज हो रहा है, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, तेलंगाना एंड गुजरात. एंड यू कैन सरप्राइज बाय सीइंग द उत्तर प्रदेश एंड बिहार इन द लिस्ट ऑफ द हाईएस्ट यूसेज ऑफ द ई संजीवनी. पॉपुलेशन मेक सेंस, यस, बट इन द दिल्ली द सर्विस इन द हॉस्पिटल इज वेरी गुड. मे बी द पीपल आर नॉट यूजिंग द ई संजीवनी, दिस ऑल्सो मे बी रीजन. सो दीज आर द मेजर 10 स्टेट्स विच आर यूजिंग द ई संजीवनी. यू पीपल कैन ट्राई इट, इट्स अ गवर्नमेंट इनिशिएटिव. कुछ कुछ अच्छा भी होता है गवर्नमेंट की तरफ से, तो यू कैन पीपल ट्राई कि हाँ ये है. क्योंकि इस मतलब फर्स्ट टाइम अगर आप करोगे तो इट्स आस्किंग अबाउट द आधार, देन इट्स आस्किंग अबाउट अ टोकन जनरेशन, तो उसी में बंदा कंफ्यूज. हाँ, ट्रस्ट भी इशू है. जब तक फिजिकली वी आर नॉट गोइंग कि हाँ अभी क्या हो गया, तो उसमें थोड़ा भी इशू है. तो लेकिन टाइम टू टाइम बदल रही हैं चीजें. इफ यू, आप लोगों में से भी कुछ भी हो जाता है, अगर रात को 12 बजे हो जाता है, तो कुछ यू कैन नॉट गो टू अ डॉक्टर, यू कैन गो टू द प्रैक्टो देन, बिकॉज इट्स नॉट वर्किंग इन द नाइट. दे आर वर्किंग टाइम पीरियड 10 to 6 या 9 to 6, डिफरेंट स्टेट्स के अकॉर्डिंग डिफरेंट टाइम पीरियड्स है. ठीक है. आयुष्मान भारत हेल्थ एंड द वेलनेस सेंटर, दिस इज ऑल्सो कम्स अंडर द अम्ब्रेला स्कीम. इट्स एंडेवर टू ब्रिज रूरल अर्बन डिवाइड्स. ई बेनिफिशियरीज ऑफ द आयुष्मान भारत स्कीम्स आर एबल टू अवेल द बेनिफिट्स. हब एंड स्पोक्स मॉडल मीन्स की मल्टीपल मॉडल्स बनाए जाएंगे. इट्स अ सेंटर जहां से सारी आईडी लिंक्स होंगी, एंड दे आर मेकिंग द हब एंड स्पोक्स मॉडल. इट्स मेकिंग अ डेटा सेंटर की ऑलवेज वी हैविंग ऑल द हेल्थ डेटा ऑफ द ईच कस्टमर दोज कमिंग टू द हॉस्पिटल्स. द मॉडल हैज बीन सक्सेसफुली इम्प्लीमेंटेड इन अबोव 1 lakh एंड द 14,000 हब्स हैज अचीविंग द टोटल 71158 टेलीकंसल्टेशन. इट्स लाइक अ डेटा फ्रॉम 2021, बट नाउ इट्स क्लोज द 8 crore कंसल्टेशन. ई संजीवनी ओपीडी के बारे में देख लें, जस्ट बिटवीन द डॉक्टर एंड द कस्टमर. इट केटर द सिटीजन बोथ रूरल एंड अर्बन एरिया. सो इट्स सिंपल, ऐसा तो नहीं होगा कि भाई दिल्ली अर्बन के लिए लॉन्च कर रहे हैं, दिल्ली रूरल के नहीं कर रहे हैं. ऑन द कंप्लीट पैन इंडिया स्कीम्स. इट लेवरेज टेक्नोलॉजी वाया स्मार्टफोन, टैबलेट्स, लैपटॉप्स, डॉक्टर कंसल्टेशन टू बी एक्सेसिबल फ्रॉम द पेशेंट रेजिस्टेंस रिगार्डलेस ऑफ द लोकेशन. कहीं से भी बैठ के कर सकते हैं. इवन यू कैन एक्सेस द डिफेंस हॉस्पिटल एज वेल, वो भी इसमें यू कैन एक्सेस डिफेंस हॉस्पिटल. आई कंसल्टेड विद द डिफेंस पर्सन, तभी मुझे पता लगा था कि ऐसा भी है. जो जहाँ पे पब्लिक के लिए अलाउड होता है, मतलब जो स्पेसिफिक डिफेंस के लिए, दैट इज नॉट अलाउड. जहाँ पब्लिक भी अलाउड होती है, लाइक यहाँ पे है अभी धोलापुर के आसपास कोई है जहाँ पे पब्लिकली भी अलाउड है, तो दैट्स ई संजीवनी ओपीडी. स्टे होम हैज बीन डेवलप बाय द सेंटर ऑफ डेवलपमेंट ऑफ एडवांस कंप्यूटिंग. किसने डेवलप किया, दैट्स द इम्पोर्टेंट थिंग. सीडेक, सेंटर ऑफ डेवलपमेंट ऑफ एडवांस कंप्यूटिंग मोहाली, सीडेक. तो यहाँ पे मोहाली के जगह मेनली स्टेट पीसीएस में देखो तो बेंगलोर आ जाएगा. बेंगलोर या जो भी आईटी हब्स हैं इंडिया के, उनके नाम आ जाएंगे. दैट मेक द स्टेटमेंट रॉन्ग. सीडेक मोहाली. इट्स कम्स अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एंड इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. नोट द मिशन, ये ऐप डेवलपमेंट मिशन इज कम्स अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. ई संजीवनी मिशन कम्स अंडर द MOHFW एंड द ऐप डेवलपमेंट गोज टू सीडेक. सीडेक इज कम्स अंडर द मिटी, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एंड इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. ओके, लेट्स सी. ओपीडी मेनली उसको बोलते हैं, आउट पेशेंट डिपार्टमेंट होता है. डायरेक्टली इट्स पेशेंट टू द डॉक्टर कंसल्टेशन, उसको ही ओपीडी बोला जाता है. डॉक्टर टू डॉक्टर तो है ही, अभी डॉक्टर टू पेशेंट भी है. दैट डॉक्टर टू पेशेंट कम्स अंडर द ई संजीवनी ओपीडी. आउट पेशेंट डिपार्टमेंट लाइक कि जब आप हॉस्पिटल में जाएंगे, यू आर द आउट पेशेंट डिपार्टमेंट्स में आपको बिठाया जाता है. आउट पेशेंट मतलब आप कभी कभी जा रहे हो वहाँ पे. दो टाइप के पेशेंट होते हैं, मतलब इन पेशेंट मतलब आउट पेशेंट. इन पेशेंट जो ऑलरेडी वहाँ पे ही है 15-20 दिन के लिए, उनको बुक कर रखा है, दे आर गोइंग ऑन अ डेली बेसिस, दे आर कम द इन पेशेंट. द आउट पेशेंट कभी कभार आप लोग जा रहे हैं, इट्स कम द आउट पेशेंट. दिस वाज द क्वेश्चन आस्क इन द 2022 विद रेफरेंस टू द आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, रीड द स्टेटमेंट्स केयरफुली एंड मार्क द करेक्ट आंसर. मेनली द इफ यू नो द फर्स्ट स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट, यू कैन डायरेक्टली रीच टू द आंसर थ्रू द एलिमिनेशन. So there is no need to go to the second statements. Why the public and private and public must adopt a voluntary hai. Even it's a voluntary for us also. If we want to join it or not, it depends on us. So it's a completely voluntary schemes. So the answer will be 3 only. Now, recently the World Bank upgraded Indian economic forecast for the financial year 23. And it is upgraded through a report. And report ke naam se pata nahi lag raha ki ye World Bank ka report hai. Aisa nahi, WEF ki bhi kuch reports hain jiske through developments hain. Indian Development Report titled Navigating the Storm is sometimes seen in the news. This report is released by which of the following institute? World Bank. Similarly, isse question pucha gaya 2016 mein. They asked the report, lekin last 3-4 years mein reports nahi puche hain. Reports in the defense exercise last 3-4 years mein nahi aaye hain. Maybe this year they can ask about the exercise as well as the reports. So uske liye prepare rehna. Issue pe nikalte hain. It's on the overall pe mostly World Bank. लेकिन वो वहां पे याद नहीं आता. वी ऑलवेज गेट कंफ्यूज इन द एग्जाम सेंटर.
वन इज साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम की वजह से, सेकंड इज ड्यू टू द एग्जाम प्रेशर की वजह से। तो ये घर बैठ के ही हमें वो पीछे वाला क्वेश्चन भी घर बैठने के देखने के बाद वी कैन डायरेक्टली आइडेंटिफाई कि प्राइवेट नहीं है। इन द एग्जाम हॉल वी आर नॉट एबल टू आइडेंटिफाई कि इट्स इन प्राइवेट और नॉट। सो लेट्स सी, दिस वाज द क्वेश्चन आस्क इन द 2016 ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। यस, इट्स इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड। OECD कौन सी रिपोर्ट निकालता है इससे रिलेटेड, कोई आइडिया? ठीक है, तो ये चीजें याद रखनी कौन क्या क्या निकालता है। देयर आर आल्सो द 3-4 रिपोर्ट्स ऑफ द OECD। ठीक है, यू नीड टू आइडेंटिफाई ऑल दीज रिपोर्ट्स। नेक्स्ट, नेशनल कमीशन फॉर द माइनॉरिटी, एंड दिस वाज द इजीएस्ट क्वेश्चन इन द टेस्ट, जिसको सबने 5 मार्क देख के हां ठीक है सारे सही हो गए। तो मीटिंग रिसेंटली, द मीटिंग ऑर्गेनाइज बाय द नेशनल कमीशन फॉर द माइनॉरिटी विद द सिख इंटेलिजेंसिया रिगार्डिंग द वीर बाल दिवस, तभी रिसेंटली मीटिंग हुई थी इस कमीशन की। सो द क्वेश्चन वाज फ्रेम कि नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी पे, अगर आपने ट्रेंड चेक किया गया हो पॉलिटी में, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी पे बहुत कम क्वेश्चन पूछा है, लेकिन अब किसी से भी पूछोगे तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दैट काइंड ऑफ एनालिसिस यू नीड टू नो। अगर मैं बताऊं 2013 से 2022 के बीच में 1 से 2 क्वेश्चन है, उससे ज्यादा नहीं है। एंड द वन इज फ्रॉम द इलेक्शन कमीशन, लास्ट 2021 में इलेक्शन कमीशन से पूछा था। मे बी द सेम चांस दैट भी अभी भी पूछ सकते हैं इलेक्शन कमीशन से। तो मेनली जो क्वेश्चन डिराइव होंगे वो डिराइव होते हैं आपके न्यूज़पेपर कॉन्टेक्स्ट से, ऐसे रैंडम नहीं आता कि मुझे याद मन किया नेशनल कमीशन ऑफ एसटी पूछने का तो मैंने पूछ लिया। उसका कॉन्टेक्स्ट कुछ ना कुछ न्यूज में रहा है, तो दैट्स व्हाई दे आर आस्किंग फॉर द एनसीएसटी और द इलेक्शन कमीशन। तो आपको वो जब न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो उससे कॉन्टेक्स्ट डिराइव करना है कि दिस टॉपिक वाज इन न्यूज एंड रिलेटेड टू दिस पार्ट ऑफ पॉलिटी, दिस पार्ट ऑफ ज्योग्राफी, दिस पार्ट ऑफ हिस्ट्री, उस पे फिर ज्यादा फोकस करना है क्योंकि ये न्यूज में है तो कॉन्टेक्स्ट वहीं से डिराइव होगा। ठीक है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द पावर ऑफ द नेशनल कमीशन ऑफ माइनॉरिटी? नेशनल कमीशन ऑफ माइनॉरिटी इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। So let's see about the power of the National Commission of Minority. Exam में कहाँ पे confused होता है, minority को आप directly link कर लेते हैं SCST से, तो वो वाला part नहीं लेके आना, minority related to religious minority mainly. Summoning and enforcing the attendance of any person from any part of India and examine him on oath. Requiring the discovery and production of any document, receiving evidence on affidavit, requesting on public records, issuing commission to examination. इस तरीके का question वैसे आएगा नहीं, this was की news में था. That's सिविल कोड आ सकता है, पावर ऑफ सिविल कोड्स के बारे में, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट्स के बारे में। यूसीसी अभी पास हो जाएगा तो उसके बाद उसका क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। दे आर प्रेजेंटेड इन द राज्यसभा रिसेंटली, कल या परसों उन्होंने प्रेजेंट किया है। मेजोरिटी है, इफ दे वांट तो हो ही जाएगा, इफ दे डोंट वांट तो। यूसीसी के बारे में डीपीएसपी से तो क्वेश्चन बनेगा ही, बाकी फिर सीए पे भी क्वेश्चन आने का चांस है जो 2019 में बड़ा मेजर इशू था। तो दोनों को लिंक करके आई विल डिस्कस कि क्या क्या उसमें हम डायमेंशन कवर कर सकते हैं मेनली यूसीसी के थ्रू। ये लेट्स सी द कंपोजिशन देख लेते हैं, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट इन द नेशनल कमीशन ऑफ माइनॉरिटी। एक चेयरपर्सन, अनदर द वाइस चेयरपर्सन, एंड 5 मेंबर्स नॉमिनेटेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट। सो जो मेनली फेमस लोग होते हैं उस कैटेगरी से रिलेटेड, दे आर उसमें से ही चूज करके सेंट्रल गवर्नमेंट विल फॉर्म अ 5 मेंबर कमेटी, एंड वन इज द चेयरपर्सन एंड अनदर इज द वाइस चेयरपर्सन। उसमें से कंडीशन है ये 5 मेंबर्स इंक्लूडिंग द चेयरपर्सन 4+1 माइनॉरिटी से ही होना चाहिए। टोटल मेंबर 7 है, इफ यू सी 5+2, एंड आउट ऑफ 5+2 4+1 शुड बी फ्रॉम द माइनॉरिटी इटसेल्फ। चेयरपर्सन माइनॉरिटी से होगा, 4 अदर मेंबर्स फ्रॉम आल्सो फ्रॉम द माइनॉरिटी। यस, दिस वाज द फर्स्ट प्राइवेट रॉकेट लॉन्च बाय इंडिया, कटिंग एज टेक एट लो कॉस्ट बिहाइंड द इंडिया फर्स्ट प्राइवेट रॉकेट। सो स्पेस इंडस्ट्री में वी आर इम्प्रूविंग द प्राइवेटाइजेशन। सो वी नीड टू नो विच ऑफ द स्टेटमेंट्स इज नॉट करेक्ट अबाउट द विक्रमएस रॉकेट। इट इज एन मिशन, पार्ट ऑफ मिशन प्रारंभ, विच मीन्स द बिगिनिंग। अगर आप देखा जाए तो अगर लिंक करें, इट्स द फर्स्ट प्रोजेक्ट ऑफ द प्राइवेट, मीन्स दे आर स्टार्टिंग इट राइट नाउ। सो दिस स्टार्टेड फ्रॉम द मिशन प्रारंभ, एंड वी आर मेजरली देखते हैं तो हम उसी पे फोकस करते हैं। हिंदी वर्ड्स को ही हम ज्यादा ढूंढते हैं कि प्रारंभ, इट्स अ बिगिनिंग। आप तो टेस्ट सीरीज भी आने लग गए ना ऐसे ऐसे, प्रारंभ क्या क्या कुछ बहुत सारे नाम आ गए हिंदी में, अनुभव, प्रहार, तो इस तरीके से दिस ऑल्सो अबाउट प्रारंभ। सेकेंड स्टेटमेंट, इट इज अ सब ऑर्बिटल रॉकेट विच रीच आउटर स्पेस एंड देन स्प्लैश इनटू द सी। यस, दिस स्टेटमेंट इज ऑल्सो करेक्ट, इट इज सब ऑर्बिटल रॉकेट एंड विच रीच आउटर स्पेस एंड देन स्प्लैश इनटू द सी। थर्ड, इट प्ले अ पेलोड कैपेसिटी ऑफ 300 किलोग्राम। यूपीएससी मेनली इन नंबर्स के साथ वो करेंगे, 300 का 3000 कर देंगे, वो इतना ही करते हैं, वो इससे ज्यादा ऊपर नीचे नहीं करेंगे, 300 का 3000 कर देंगे। दैट्स बिकम कंफ्यूजिंग कि है कितना। फोर्थ, इट्स यूज सॉलिड फ्यूल अमोनियम परक्लोरेट विच इज कम्प्लीटली ग्रीन फ्यूल। फोर्थ स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट, किस पे रन करता है? लिक्विड नेचुरल गैस। यस, इट्स रन ऑन द लिक्विड नेचुरल गैस। दूसरा यहाँ से भी कह सकते हैं कम्प्लीट ग्रीन फ्यूल, तो दिस कैन ऑल्सो द एलिमिनेशन।
It's was launched on the 18 November 2022 from the Hyderabad-based Skyroot Aerospace. This company ne launch kiya, uska naam hai Skyroot Aerospace. Let's see some of the things. Sari statements mein hi hai waise. It is a part of Prarambh mission, which means the beginning. It's a suborbital rocket, reach outer space, capacity 300 kilogram. Vikram has used solid fuel. Ammonium perchlorate to hai, saath saath mein, not completely green fuel. It is planned to use liquefied natural gas, which is greener compared to the traditional kerosene. क्योंकि कोई भी रॉकेट फुल्ली ग्रीन फ्यूल पे नहीं जा सकता. एंड द रीजन बिहाइंड इट, जब उसके इनिशिएशन के लिए चाहिए, जब इनिशिएट होता है रॉकेट, तो दोस्तों बहुत फ्यूल लगता है, जस्ट नॉट एबल टू, ग्रीन फ्यूल उसमें कैपेबल नहीं है अभी के लिए. ठीक है, तो दो फ्यूल है, अमोनियम परक्लोरेट प्लस एलएनजी. एंड द अमोनियम परक्लोरेट इज नॉट अ ग्रीन फ्यूल, नॉट कम्प्लीटली अ ग्रीन फ्यूल. दीज वाज अ पर्सन नागा भरत डाका एंड द पवन चंदना, हु इज द मैनेजिंग डायरेक्टर सीईओ ऑफ द कंपनी. नेक्स्ट इज अबाउट द डॉक्टर बी आर अम्बेडकर. Recently, the nation remembered Dr. B.R. Ambedkar on 67 Mahaparinirvana Divas. It is related also to Buddhism. Mahavir se hi link hoke Mahaparinirvana hai. Theek hai. So, lekin ye news har bari is time pe aati hai. Kyunki har bari Mahaparinirvana aayega. So, note the much important. Lekin Ambedkar hai to question banega. Main bhi itna link nahi karte hain kyunki wo politically motivated news zyada rehti hai as compared to hamare context related. तो लेकिन इंपॉर्टेंट है कि क्या क्या हुआ है एट द टाइम. विद रेफरेंस टू द मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, विच ऑफ द फॉलोइंग पार्टी वाज एस्टेब्लिश्ड बाय द डॉक्टर बी आर अंबेडकर. फर्स्ट इज पीजेंट एंड वर्कर पार्टी, सेकंड इज द इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, एंड थर्ड इज द शेड्यूल्ड कास्ट फेडरेशन. द फर्स्ट टू पार्टी, इफ यू कैन सी द इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी एंड द शेड्यूल्ड कास्ट फेडरेशन बाय द अंबेडकर, एंड द फर्स्ट इज बाय द तुलसीदास जाधव, केशव राव जेदे एंड द तुलसीदास जाधव, द पीजेंट एंड द वर्कर पार्टी ऑफ इंडिया. पीजेंट एंड वर्कर पार्टी ऑफ इंडिया, तुलसीदास एंड द केशव राव जेदे, दीज आर द फाउंडर ऑफ दिस पार्टी. तो लेट्स सी, कुछ और इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं अंबेडकर के बारे में. अंबेडकर वाले जूरिस्ट सब कुछ थे, वो जूरिस्ट भी थे, इकोनॉमिस्ट भी थे, पॉलिटिशियन भी थे, सोशल रिफॉर्मर भी थे. तो इट्स नॉट पॉसिबल फॉर अस आज की एक लाइफ में, तो नहीं है पॉसिबल. वो कैंपेन अगेंस्ट द सोशल डिस्क्रिमिनेशन और डाउन ट्रोडन, मेनली बिलोंग टू द SC ST के लिए इन्होंने बहुत ज्यादा काम किया. अगर इंडिया के लिए देखे तो कॉन्स्टिट्यूशन ही इन्होंने दिया है, तो इट्स द फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. ही वॉज बोर्न इन 1891 इन द महो आर्मी कैंटोनमेंट इन द मध्य प्रदेश. ही इज ऑल्सो नोन एज द फादर ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. और महात्मा गांधी कौन है फिर? इन 1919 हिज टेस्टिमोनी बिफोर द कमेटी प्रिपरेशन ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट, 1919 में ही इन्होंने काम करना शुरू कर दिया था एक्ट 1935 एक्ट एंड फाइनल द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. और मेजरली इनके बारे में यही है कि इन्होंने बहिष्कृत हथकरघा सभा को, आउटकास्ट वेलफेयर एसोसिएशन को एस्टेब्लिश किया, एंड द पॉलिटिकल पार्टी को एस्टेब्लिश किया. गांधी और इनके बीच में एक बार झगड़ा हुआ था, किससे रिलेटेड हुआ था? पूना पैक्ट. किससे रिलेटेड था? माइनॉरिटी के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट, ही डिमांडेड सेपरेट इलेक्टोरेट, लेकिन गांधी ने बोला नहीं देंगे. हाँ, तो पूना पैक्ट इज द इम्पोर्टेंट थिंग. ठीक है, 1942 में इन्होंने फाउंड किया शेड्यूल कास्ट. 1947 में अंबेडकर वाज अपॉइंटेड एज चेयरमैन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्टिंग कमेटी. इन 1950 फाउंडेड द भारतीय बुद्ध महासभा. इन 1956 अंबेडकर ऑर्गेनाइज अ पब्लिक सेरेमनी टू कन्वर्ट अराउंड 5 लाख ऑफ हिज सपोर्टर टू बुद्धिज्म, जहां से महापरिनिर्वाण भी डिराइव हुआ है कि तब से महापरिनिर्वाण हम बनाते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज अबाउट द पेरिस क्लब. व्हाई दिस वाज इन द न्यूज? रिसेंटली द पेरिस क्लब प्रपोज्ड 10-year मोरेटोरियम ऑन द श्रीलंकन डेट. तो इट्स अ इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है. तो फर्स्ट ऑप्शन इज सेइंग इट इज एन इनिशिएटिव ऑफ IMF. तो अगर आपने न्यूज ही पढ़ा होता फ्रॉम द ऑल इंडिया रेडियो, पेरिस क्लब प्रपोज्ड 10-year मोरेटोरियम फॉर द श्रीलंकन डेट. इंडिया इज अ मेंबर ऑफ पेरिस क्लब और नॉट? कितने कंट्री मेंबर्स हैं? 21 कंट्री आर द मेंबर ऑफ पेरिस क्लब. इट इज नॉट एन इनिशिएटिव ऑफ IMF, इट इज एन इंडिपेंडेंट इनिशिएटिव है. कुछ 21 कंट्री साथ में आए हैं एंड दे आर प्रोवाइडिंग द इकोनॉमिक सपोर्ट. दो कंट्री जो डेट में बहुत ज्यादा है और जहाँ पे कुछ फाइनेंशियल क्राइसिस है, लाइक द रिसेंट श्रीलंका फाइनेंशियल क्राइसिस, दे प्रोवाइड द सपोर्ट टू द श्रीलंका. नाउ दे आर सेइंग प्रपोज 10-year मोरेटोरियम, लाइक कि बजाज फाइनेंस बैंक वाले का फोन आता रहता है, हम आपका लोन टर्म बढ़ा देंगे, ये कर देंगे, इतना आपको हमें कम इंटरेस्ट देना पड़ेगा. चाइना इज अ पार्ट ऑफ इट. इट इज एन इनिशिएटिव टू फाइंड सस्टेनेबल सॉल्यूशन फॉर चैलेंजेस फेस्ड बाय द डेटर कंट्री. चाइना इज नॉट अ पार्ट ऑफ पेरिस क्लब. यस, सो दिस इनिशिएटिव टू फाइंड अ सस्टेनेबल सॉल्यूशन मेनली देना है डेटर्स को, जहां पे आज तक चाइना देते हुए आता है सबको. और चाइना का मेजर स्ट्रेटजी है ये, उस कंट्री में इतना इन्वेस्ट कर दो तो उसे बाहर ही ना पाए, डेट ट्रैप स्ट्रेटजी जिसको बोलते हैं. दैट हैपन विद द श्रीलंका. पाकिस्तान तो ऑलमोस्ट खरीद ही लिया उन्होंने,
एंड ऑल्सो हैपनिंग विद नेपाल एज वेल. बांग्लादेश में उतना नहीं है जितना नेपाल में, भी ज्यादा इन्वेस्टमेंट है चाइना का. तो लेट्स सी द पेरिस क्लब. पेरिस क्लब वॉज क्रिएटेड ग्रेजुअली फ्रॉम 1956 व्हेन द फर्स्ट नेगोशिएशन बिटवीन द अर्जेंटीना एंड इट्स पब्लिक क्रेडिटर टुक प्लेस इन द पेरिस, क्योंकि सबसे पहली जो डील हुई थी पेरिस में हुई थी, तो वहीं से इसका नाम पेरिस क्लब जाना जाता है. मेंबर्स इज ऑल्सो 22 परमानेंट मेंबर, अनलाइक चाइना एंड इंडिया. जापान इज अ मेंबर ऑफ पेरिस क्लब. इंडिया एंड चाइना आर नॉट द मेंबर ऑफ पेरिस क्लब, बट द जापान इज द मेंबर ऑफ पेरिस क्लब. लेट्स सी द मेंबर्स, देख लेते हैं. ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, यूएसए, यूके, नीदरलैंड, कनाडा. कॉन्टिनेंट के अकॉर्डिंग भी आप देख सकते हैं कौन से कॉन्टिनेंट में है सारे. स्विट्जरलैंड, स्वीडन, रशिया, कोरिया, इटली, ब्राजील, बेल्जियम, डेनमार्क. यूरोपियन कंट्री हैं मोस्टली, उसके साथ साथ एशियन भी हैं, हर जगह से ही है. आयरलैंड, स्पेन, जापान, इजराइल, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, फिनलैंड. तो मेनली इनके मेंबर्स नहीं पूछे, मेजर ऑर्गेनाइजेशन के अगर मेंबर्स पूछे जाते हैं तो उनके पूछे जाते हैं जस्ट आइडिया कि जस्ट चाइना इंडिया इज नॉट अ पार्ट ऑफ पेरिस क्लब, बस इतना ही एनफ है कि रीजन नॉट. अर्जेंटीना में सबसे पहले जब डेट आया था कि दे आर नॉट अ फाइनेंशियली स्टेबल कंट्री, तो अर्जेंटीना को प्रोवाइड कराने के लिए दिस वाज द फर्स्ट मीटिंग इन द पेरिस, तो इसीलिए इसका नाम पेरिस क्लब है. दे आर प्रोवाइडिंग अस फाइनेंशियल सपोर्ट टू द कंट्री. स्पेसिफिक क्या होता है, जैसे आप IMF से सपोर्ट लेते हो, तो IMF से जब भी किसी कंट्री को सपोर्ट करते हो उनकी टर्म एंड कंडीशंस रहती है. यू विल रन द इकोनॉमी ऑन आवर टर्म. इंडिया के टाइम पे जब इंडिया वॉज इन द क्राइसिस दे फोर्स द सेम कंडीशन ऑन इंडिया, यू विल रन द इकोनॉमी ऑन आवर कंटेक्स्ट. हम आपको पॉलिसी बना के देंगे, हम आपके साथ रहेंगे, ये करेंगे. दैट्स वेरी कंप्लीटली डिपेंडेंट कि आपको IMF के ऊपर ही डिपेंडेंट रहना पड़ेगा, जो आपका इंडिपेंडेंस है सेंट्रल बैंक का वो चला जाएगा. दैट वॉज द कंडीशन कि IMF से नहीं लेते हैं. और ADB, एशियन डेवलपमेंट बैंक एंड न्यू डेवलपमेंट बैंक सब कंट्री को प्रोवाइड नहीं करते हैं. दे आर प्रोवाइडिंग टू सम स्पेसिफिक और मेंबर्स कंट्री को ही प्रोवाइड करते हैं. और कितना अमाउंट चाहिए एंड ऑल्सो द व्हाट इज द नेशन के हेल्थ कैसी है टू प्रोवाइडिंग देम, दे ऑल्सो सीन. क्योंकि अभी न्यू बैंक्स हैं वो, उनके पास जो इतना है कि दे आर प्रोवाइडिंग मेनली टू द मेंबर कंट्री एज वेल एज जो प्रोजेक्ट रिन्यूएबल प्रोजेक्ट्स हैं. अगर आप एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रोजेक्ट देखोगे तो मोस्टली फोकसिंग टुवर्ड रिन्यूएबल प्रोजेक्ट्स, ठीक है. और इसीलिए पेरिस क्लब इस तरीके का क्लब है कि वो मेनली काउंटर करना है चाइना को, कि जहां जहां मेजर चाइना प्रोवाइड करेगा तो उससे बेटर है कि वी कैन प्रोवाइड एट अ लोअर कॉस्ट टू द कंट्री एंड कैन गिव अ लार्जर टेन्योर. क्योंकि चाइना जब भी इन्वेस्ट करता है उनका सबसे पहले कंडीशन होती है आप हम बन तोता पोर्ट हमें देंगे, वी विल हैव स्ट्रेटजिक लोकेशन एट योर प्लेस, हम आपका एयरपोर्ट डेवलप करेंगे तो हमारी आर्मी वहां पे रहेगी. तो इस टाइप की कंडीशन पेरिस क्लब की नहीं है. So they are accepting the term and condition of the Paris Club instead of the China. So they are taking the investment from the Paris. India is providing the finance to the Sri Lanka. अगर directly देखें और India को as a देखें तो India को requirement नहीं है as per the investment का as comparison to. हमारे पास अभी देखोगे तो 84 lakh crore का debt है Indian government पे. It's a debt of 2021. India government has 80 lakh crore debt. तो हमारे पास इतना पैसा भी नहीं है कि हम दे दें. हाँ 11.2% है. तो अभी 84 लाख करोड़ है. अभी मैं आई वॉज वॉचिंग न्यूज, तो संबित पत्रा को सभी जानते होंगे, ही वह चिल्ला चिल्ला के बोला दिल्ली गवर्नमेंट हैज ए 3000 करोड़ डेट. और इफ वी कैन सी द एनी स्टेट्स दे आर हैविंग अ डेट मोर देन 1 लाख करोड़. तो अगर कोई स्टेट है या मतलब यूटी बोल दो तो कंट्री में अच्छा रन कर रहा है, दैट्स द दिल्ली ओनली. दिल्ली रनिंग इट्स बजट ऑन द पॉजिटिव साइड एवरी ईयर. उनका बजट हर बार इंक्रीज होता जा रहा है आफ्टर द फ्रीबीज एज वेल. जितना फ्रीबीज दिल्ली देता है उतना कोई दे भी नहीं रहा है, शायद ना ही दे पाएगा. करप्शन को कंट्रोल किया, दूसरा पढ़े लिखों की सरकार का फर्क होता है. पढ़े लिखे लोग करप्शन करते हैं ज्यादा कर, लेकिन अभी अगर पॉलिटिकली हम लोग बात करें तो अभी उनका मेजर आइडिया कि वी वांट टू स्प्रेड इन इंडिया. इंडिया इज $3 trillion इकोनॉमी, $3 trillion इकोनॉमी एंड डेट इज 84 lakh crore. एक बार ऑथेंटिक सोर्स से एक बार चेक कर लेना कितना है. 11 टैक्स टू GDP रेशियो, वी कैन से नॉट दैट डेट टू GDP रेशियो, टैक्स टू GDP रेशियो, और वो भी बढ़ रही है अभी नियर अबाउट 13 है. टैक्स टू GDP रेशियो इज 11 इन 2021 एंड नाउ इट्स इंक्रीजिंग. अगर आप 2005 टू 2013 का पीरियड देखेंगे उस टाइम पे और भी ज्यादा था, वो 17-18 था. अभी ड्यू टू द एक्सपेंशन एज वेल एज इकोनॉमी के एक्सपेंड होने की वजह से वी आर रीचिंग द 3 trillion इकोनॉमी, तो इसलिए रेशियो थोड़ा कम हो गया. नाउ इट्स नियर अबाउट 13 टैक्स टू GDP रेशियो. द क्वेश्चन नंबर 10, सिमेरु वोल्केनो वाज मेंशन इन द न्यूज, इट्स लोकेटेड इन, ठीक है, इंडोनेशिया में. कहां पे? जावा. इससे पहले अभी आई डिस्कस वन मोर वोल्केनो, मोनालोआ हवाई में. वहां पे कितने वोल्केनो हैं? टोटल 5. हाँ, ये नंबर्स पता होना चाहिए. इसको क्वेश्चन भी ऑलरेडी आस्क्ड है 2021 या 2020 में पूछा गया है, नाम याद नहीं है मुझे. दे आर स्पेसिफिक डिफिकल्ट नेम. मोनालोआ इन हवाईयन आइलैंड, देयर आर 5 वोल्केनो जिसमें से अभी एक इरप्ट हुआ है मोनालोआ के नाम से.
ठीक है, एंड दिस इज द माउंट सिमेरो इज द सेकंड टाइम एक्टिव इन द 2-3 इयर्स, इन द 2020 इट्स आल्सो एक्टिव एंड नाउ अगेन इट्स इरप्ट, हां हाईएस्ट डोरमेंट था अभी नाउ इट्स एक्टिव 38 इयर्स के बाद इट्स बिकम एन एक्टिव वोल्केनो. सो दिस इज ऑल अबाउट द टुडे डिस्कशन.